चलो बताओ, इसे कट करने पर एप्पल निकलेगा या के? जिनको लगता है इसके अंदर एप्पल है वह लाइक करके कमेंट में ए लिखें, और जिनको लगता है इसके अंदर चॉकलेट केक है वह सब्सक्राइब करके कमेंट में बी लिखें। चलो इसे काट कर देखते हैं किसका जवाब सही होता है। मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा तुम्हें। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा, और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिखना। और अंत में जिसका जवाब सही था वह कमेंट में बताओ।